हिमालयन मानल, जिसे इंडियन मोनाल और इंडियन पीपर के रूप में भी जाना जाता है, को स्थानीय लोगों की मदद से वन्यजीव विभाग द्वारा बचाया गया। जेके खबर नाउ के लिए हरदेव मनहास की रिपोर्ट। इसको हमने कांगड़ा में पकड़ा, ये एक लड़के ने पकड़ा था, फिर हमें मैसेज पहुंची इसकी, बाद में हम वाइल्ड लाइफ की टीम गए, हमने इसको उनसे पकड़ कर लाया।